इस वीडियो में हम क्लास 9 के पोएम पढ़ेंगे। पोएम नेम है रेन ऑन द रूफ। इस पोएम की पार्ट 1 वीडियो पहले से मेरे चैनल पर अवेलेबल है। पार्ट 1 वीडियो के भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चाहे तो वहां से पार्ट 1 वीडियो देख सकते हैं। तो इसमें हमने यहाँ तक कवर कर लिया था कि पोएट किस तरह से अपने सारे जो सपने हैं उनको सारे सपने में वो अब बिजी हो जाते हैं, उनके सारे सपने आने स्टार्ट हो जाते हैं। वहां से आगे का भी हम इस वीडियो में पढ़ लेंगे। And 1,000 recollection wave their air thread into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof। तो यहाँ बता रहे हैं कि किस तरह से उनके जो सारे पुराने जो यादें हैं वो सारे रिकलेक्शन हो रहे हैं, मतलब वो सारे वापस से आ रही हैं। एक तरह से वो सारी जो मेमोरी है ना उनकी, वो सारे धागे की तरह आ रहे हैं। और हवा जो है, जो अभी बारिश के वक्त हवा जो चल रहा है वो भी सब धागे का काम कर रहा है और उनके सारे पुरानी मेमोरी के साथ मिल करके उनके सपनों को बुनना शुरू कर रहा है। मतलब धागे, हवा के धागे और उनकी जो पुरानी मेमोरी के धागे वो सब मिलकर के इनके लिए सपने बुनना शुरू कर दे रहा है। एज आई लिसन टू द पैटर ऑफ द रेन अपॉन द रूफ, जैसा कि वो अभी लेट करके आराम से बारिश की बूंदों की आवाज सुन रहे हैं जो कि उनके रूफ पर पड़ रहे हैं। तो वो सुनते सुनते उन्हें ये भी महसूस हो रहा है कि ऐसा लग रहा है उनके हजारों पुरानी मेमोरी है जो कि आ रहे हैं, और ऐसा लग रहा है कि हवा जो है वो भी धागे का काम कर रहा है और उन पुरानी मेमोरी को मिल करके बुनना शुरू कर रहा है। जैसे कि कपड़ों की बुनाई होती है ना, ऊन के कपड़े की, या फिर मशीन से भी जब कपड़े की बुनाई होती है तो एक साइड से एक धागा आता है और दूसरी साइड से दूसरा धागा उसे लॉक करता जाता है। इस तरह से पूरा कपड़ा तैयार हो जाता है बुनते बुनते। तो उसी तरह से उन्हें ऐसा लग रहा है कि उनके मेमोरी और हवा ये सब धागे का काम कर रहे हैं और मिल करके उनके सपनों को बुनना शुरू कर रहे हैं। नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगोन। अब उनकी मेमोरी में कौन आ रही है? जैसा कि वो बारिश की आवाज सुन रहे हैं लेटे लेटे, तो उस टाइम पे अब उनके माँ की याद जो मेमोरी है वो उनको आ रही है। जैसा कि उनकी माँ कई साल पहले किया करती थी, वो मेमोरी उनके दिमाग में आ रही है। क्या करती थी उनकी माँ, अभी हम आगे पढ़ेंगे। टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स एयर्स सी लेफ्ट देम टिल द डाउन। क्योंकि उनकी माँ क्या करती थी कि जब बच्चे सारे रात में सोने के वक्त जब जाते थे ना सोने, तो उनकी माँ क्या करती थी, जो होता है ना एक बार कि बच्चों को देख ले कि बच्चे कैसे सो रहे हैं, सही से सोए या नहीं, किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है। तो माँ इस वजह से देखने के लिए आया करती थी डार्लिंग ड्रीमर्स को, यानी कि ये पोएट और उनके सारे जो सिबलिंग्स थे वो सब सो रहे होते थे, तब देखने के लिए आती थी, एक तरह से गुड नाइट बोलने या फिर। लेकिन जब वो देखती थी ना माँ कि बच्चे सो गए हैं, तो वो बच्चों का नींद खराब नहीं करती थी, बच्चों को सपने जो है वो तोड़ती नहीं थी, बच्चों को सपनों में खोए रहने देती थी, डिस्टर्ब नहीं करती थी। वो देख करके, सुकून से देख करके वापस चली जाती थी। ओ आई फील हर फॉन लुक ऑन मी। तो यहाँ वो महसूस कर सकते हैं किस प्यार भरी नज़र से उनकी माँ उन्हें देखती थी उस समय। एज आई लिसन टू दिस रिफ्रेन विच आई हैज प्लेड अपॉन द शिंगल्स बाय द पैटर ऑफ द रेन। जैसा कि अभी वो रिफ्रेन का मतलब कोई साउंड जो है बार बार रिपीट हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे क्या साउंड रिपीट हो रहा है, बारिश की जो बूंदों की साउंड है वो बार बार रिपीट होती जा रही है। तो वो बता रहे हैं कि जैसा कि वो अभी छज्जे पे पानी की बूंदें जो गिर रही हैं वो सुन रहे हैं, उसकी आवाज़ को सुन रहे हैं, जो भी बारिश की आवाज़ है उसे सुन रहे हैं। तो ये सुनते सुनते उन्हें अपनी माँ की मेमोरी याद आ रही है, जिसमें कि माँ क्या किया करती थी, मिलने आया करती थी सोने से पहले गुड नाइट बोलने के लिए। लेकिन जब देखती थी कि बच्चे सुकून से सो रहे हैं तो उनकी नींद को डिस्टर्ब नहीं करती थी, और माँ जो है बस ऐसे ही देख करके, सुकून से देख करके फिर चली जाती थी। तो वो उनको मेमोरी जो है याद आ रहा है, किस प्यार भरी नज़र से उनकी माँ उन्हें देखा करती थी। लेकिन क्योंकि अब उनकी माँ इस दुनिया में नहीं है, तो अब वो सिर्फ ये सारी जो है वो मेमोरी ही रह गई हैं, अब वो उसे वापस से नहीं जी सकते हैं। तो ये उनकी पुरानी मेमोरी थी जो उनको बारिश की आवाज़ को सुनते हुए आ रही थी। तो आई होप आपको ये पोएम बहुत ही अच्छे से समझ में आ गए होंगे। पार्ट 1 वीडियो के लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप चाहे तो वहाँ से पार्ट 1 वीडियो देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैप्पी लर्निंग।